अभी एक नोटिस डाला गया है रिसेंटली, 9/9/2021 को ये नोटिस डाला गया है, 9 सितंबर 2021 को। तो इसमें नोटिस में क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट कोड 817 का जो टाइपिंग टेस्ट था वो हमने 12 सितंबर 2021 तक जो था वो पोस्टपोन पहले कर दिया था। अब हाई कोर्ट में जो है वो नेक्स्ट डेट जो है हियरिंग की 13 तारीख रखी है, 13 सितंबर 2021। तो इसी के रिगार्डिंग हमने ये डिसाइड किया है कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के जो टाइपिंग टेस्ट हैं वो फर्दर ऑर्डर जो है वो पोस्टपोन कर दिए जाते हैं। ये जो कहा गया है यहाँ पर कि टाइपिंग स्किल टेस्ट जो हैं वो पोस्ट कोड 817 के जो हैं अगले ऑर्डर तक जो है वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं। ये नोटिफिकेशन जो था 9 तारीख यानी कि आज ही के दिन जो था वो डाली गई थी। अब यानी कि अगला ऑर्डर जब भी आएगा तो उसके बाद ये बताएंगे कि अब क्या होगा या नहीं होगा। तब तक के लिए इन्होंने इसको पोस्टपोन कर दिया। ये इन्फॉर्मेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम पर आपको ये कंप्लीट नोटिफिकेशन मिल जाएगी। थैंक यू वेरी मच।